अरे अरे वाह, अरे वाह। ये जी हाँ नाज़रीन, ये बात यकीनन ढकी छुपी नहीं है कि टैलेंट किसी की मीरास नहीं होता। टैलेंट के लिए किसी तालीम की ज़रूरत नहीं होती। ये खुदा की तरफ से एक अता होती है जिसे अता कर दिया जाए। लेकिन इसके साथ साथ ये होता है कि इंसान उसकी प्रैक्टिस करता है और प्रैक्टिस करने के बाद वो मुकम्मल तौर पे उस टैलेंट पे अबूर हासिल कर लेता है। आज हम आपको एक ऐसी ही शख्सियत से मिलवा रहे हैं। नाम है इनका बाबर। काम करते हैं ये बूट पॉलिश का। कोयटा में आपने देखा होगा अक्सर ये सड़कों पे बूट पॉलिश कर रहे होते हैं। तो सबसे पहले इनसे मुलाकात करते हैं। खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? तबीयत ठीक है? खैरियत से हो? तो बताएं कि आप तो बहुत पॉपुलर हो गए। मैं देख रहा हूँ कि बाज़ार में लोग आपको पहचानते हैं। जहाँ आप जाते हैं लोग आपसे बात कर रहे होते हैं, बात करने के ख्वाहिशमंद होते हैं। वजह क्या है इसकी? सर ये वजह है जो बस मेरे साथ अल्लाह का शुक्र है एक टैलेंट है। अच्छा, मैं अपना गरीबी भी करता हूँ, बूट पॉलिश भी करते हैं। जो मेरे साथ टैलेंट भी है। सही। मेरे मुंह से किस्म किस्म की आवाज़ निकालती हूँ। हाँ हाँ, मेरे साथ एक फ़न का मुजाहरा भी है। अच्छा अच्छा, आप अभी करके दिखाएं। जी सर। कौन कौन सी आवाज़ें हैं, क्या क्या जैसा है? अभी आपका दिल बोले, जनरेटर का बोले, कि सीएनजी की जैसा जो आप स्टार्ट अच्छा। करें, बिस्मिल्लाह करें। बिस्मिल्लाह करिए। पहले सर सीएनजी गैस डाले अपनी गाड़ी में। जी हाँ। कितने? 500 बस। हाँ, 500 की काफ़ी। मीटर चेक करिए सर। हाँ, देख लिए। सही बिल्कुल सही, 500 हो गया। सही, बिल्कुल 500 बराबर है। हाँ, 500 ये मीटर है सही। सही, बिल्कुल। अरे ये देखिए सर। जबरदस्त, बहुत अच्छा भाई, ये सर। कमाल कर दिया आपने। अच्छा, और कौन कौन सी और आवाज़? सर जनरेटर चाहिए। ये जनरेटर स्टार्ट करेंगे सही। अच्छा, ये जो पेट्रोल खत्म हो गई सर। अभी पेट्रोल डालेंगे। हो गई सर। हो गई सर। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अच्छा बाबर, ये बताओ कि आपको ये कैसे अंदाज़ा हुआ कि आप ये आवाज़ें निकाल सकते हैं, या शो कैसे हुआ आपको? बस सर के बस खुद ब खुद हमको शो हो गया। कैसे? बस एक छोटा था, बस अपना बस टैलेंट हमने सीख लिया। खुद ही? खुद ब खुद सीख लिया। किसी को देखा ऐसे करते? नहीं, किसी को भी नहीं देखा सर। ये जो जनरेटर का भी खुद निकाल दिया। अच्छा और सीएनजी गैस का भी खुद निकाल रहा हूँ। अच्छा, जब अभी जनरेटर भी सुन लिया हम लोगों ने जी, और CNG सीएनजी गैस गैस भी भी सुन हो गया। अब आगे बताएं। आगे सर ये पानी वाला मोटर लगाऊं, हाँ क्यों फ्लैट में पानी भरना है आपका। हाँ, सही है। वाकई टंकी खाली है। जी, अभी टंकी खाली है। भर गया टंकी। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। इनके लिए बस सर यामा स्कूटर आपके लिए चलाऊं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चढ़ाई है। हाँ नहीं, अभी चढ़ाई में भी जाएगा। अच्छा, हो गया। बहुत बहुत खूब, बहुत खूब। वाकई टैलेंट है आप में। और नाज़रीन, जैसा कि आप देख रहे हैं कि बाबर साहब जो हैं, पेशा इनका जो है वो बूट पॉलिश का है। लेकिन मुझे लगता है कि इसमें ये शख्स इतना पॉपुलर हो गया कि मेरे साथ जब आ रहा था रास्ते में, हर दूसरे शख्स ने इससे सलाम किया, हर दूसरा शख्स इससे बात करना चाह रहा था। तो अच्छा बाबर, अब आगे क्या? आगे सर आपके बुर्श से मैं आपके मोबाइल नंबर लगाऊंगी। अच्छा अच्छा। मोबाइल नंबर बोले सर। अच्छा, आप लिखें 0313 388 4899। ठीक है सर। क्या गया? ये देखा? बिल्कुल सही अभी है। ये मैसेज आ गया सही। बिल्कुल आ गया कि बाबर की कॉल आई। मैसेज आपकी आ गई सर। अच्छा। और
और क्या है, कनेरी की आवाज़, हाँ बुलबुल की। हाँ बिल्कुल। ये सर। बहुत अच्छी। अच्छा बाबर, दिन भर पॉलिश का काम करते जी हो, सर। तो कितनी मजदूरी हो जाती है? सर मजदूरी कभी 250, कभी 300, अच्छा। कभी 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 होता है शुक्र है, कभी 400 भी अल्लाह देता है। अच्छा बस इससे भी क्या है, तुम बोलो भी। अच्छा, 250, 300, 400 रुपया हो जाता है। जी। और घर कैसे है आपका? बस घर सर ये जुगी लगा हुआ है सर, सारा बारिश होता है, जो चीज़ होता है सारा पानी घर में। अच्छा पानी अभी कल भी बारिश हो गया, घर से पानी निकाल दिया। सही। अभी भी बारिश हो गया, पता नहीं हम काम पे था, पीछे पीछे क्या हालत हो गया। अच्छा, तो वालिद साहब क्या करते हैं आपके? वालिद साहब कहते भाई ये गरीब लोग, भाई अपना गरीबी पे जाता है। अच्छा कल भी आपको बोला था भाई, अभी तक शाम का टाइम अपना गरीबी पे लगा हुआ है। अच्छा, वालिद साहब काम करते हैं? वालिद साहब पॉलिश करता है, का? मजदूरी करता है, बस अभी वो घर में। अच्छा, वो घर पे। हाँ, उसको अभी काम के लिए इतना वो नहीं छोड़ते हैं। बीमार जितना अल्लाह देता है शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपको खर्चा चलाता हूँ। जी हाँ नाज़रीन, बाबर जो है वो एक मेहनत कश आदमी है, मेहनत मजदूरी करता है। इनके वालिद जो हैं वो अब ज़ईफ़ हो चुके हैं, काम काज इतना नहीं कर सकते, और इनकी वालदा जो है वो भी इन्होंने बताया कि बीमार हैं, तो ज़्यादा घर के अखराजात जो हैं इन्हें ही अफोर्ड करने पड़ते हैं, यही घर को संभालते हैं। अच्छा, तो आप बताएंगे आगे कौन सी आवाज़? आपके मैं टैलेंट दिखाऊँ और जी हाँ, सर ट्रेन आपके लिए ट्रेन स्टार्ट करूँगी मैं। सही सही। ठीक है, अभी ये इंजन स्टार्ट हो रहा है, अब ये डब्बे पे लगेगा। सही। लग गया, अभी क्यों, अभी टाइम नहीं है, सिंगल हो गया। हाँ हाँ। चलो भाई निकालेगा भाई, टाइम नहीं है, गाड़ी जर्नी सिंगल हो गया। ये भी ड्राइवर को बता रहा, अभी निकलेगा। सही, सही, सही। स्टेशन से निकल गया, सही। क्यों ब्रेक खोल गया ना। सही, अभी स्पीड क्यों पहाड़ आएगा ना। सही। चलो भाई, डबल इंजन लग रहा है भाई, पहाड़ आ गया। कि इंजन में फुल जोर है। हाँ। अभी कि स्टेशन भी आ रहा है, ये ब्रेक पकड़ेगा। स्टेशन आ गया। बहुत खूब, बहुत खूब। बाबर, वाकई आप कमाल का टैलेंट है आपके पास, कमाल की शख्सियत है आप। तो अच्छा ये बताएं कि आगे आपने क्या सोच रखा है, आप क्या चाहते हैं, क्या हो जाए ज़िंदगी? ज़िंदगी सर मेरे बस ये जो मेरा अम्मी अब्बू का जो दिल के मुरादी, मेरे जो घर है, हाँ। जुगी है, उधर भी घर टूटा हुआ है। जैकमाबाद का भी हम लोगों का घर है, अच्छा। वो भी बारिशों में सारा चटमट टूटा हुआ है। अच्छा अच्छा। उधर कभी इधर कभी, क्या है क्या है, तुम बोलो ज़िंदगी क्या है। अच्छा बाबर, कितना अर्सा हो गया कोयटा में आपको? कोयटा में सर हम लोगों को इंशा है समझो बहुत है, सम 10-15 साल हो रहे हैं। अच्छा। हम लोग गर्मियों सर्दियों में इधर आते हैं, हाँ। सर्दियों में फिर हम लोग जैकमाबाद अपना घर भी घर में रहते हैं। इधर गर्मी जो होता है, इधर जुगियाँ लगा के बैठते हैं। झुग्गी लगा के जी। बैठते। अच्छा, कैसी ज़िंदगी है झुग्गी की? ज़िंदगी को अगर आप बयान करो तो वो क्या कहोगे, कैसी ज़िंदगी है? बस ज़िंदगी सर ये जुगी का बस पानी, ये जो बारिशों का पानी है भी, ऊपर से भी शापरें डाले, नीचे से पानी उठाएगा। अच्छा अगर नीचे से पानी नहीं है तो साइड से पानी उठाएगा। अच्छा। सारा कपड़े कंबलें सारा गीला होएगा। फिर गरीब लोग है, बहन भाई लोग किधर क्या बैठ कर सकते हैं, किधर बैठते हैं। सही। बस फिर भी गुजारा करते हैं, रात को नींद नहीं आते, सारा दिन पानी निकालते हैं। अच्छा, आप ये भी देख रहे हैं कि आप झुग्गी में रहते हैं, आप बड़े बड़े महल भी देख रहे हैं, बड़े बड़े बंगले भी देख रहे हैं, बड़ी जी। बड़ी गाड़ियाँ भी देख रहे हैं, जी। तो क्या महसूस करते हैं कि आपकी ज़िंदगी कैसी है, इनकी कैसी है, क्या है, क्या फ़र्क है? बस ज़िंदगी ये है, बस सर मैं बोलते हैं शुक्र है अल्लाह का है। वो बड़े गाड़ियों में बैठे, बड़े फ्लैट में बैठे भी शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। वो बैठे, हम लोग गरीबों जुगी भी है ना, हाँ। लाख लाख दफ़ा अल्लाह का शुक्र है। बहुत बड़ी बात है, बहुत अल्लाह बड़ी का बात। शुक्र है, लाख लाख दफ़ा जो बस जुगी में बैठे हुए, असरत से बैठे हुए, जो अपना बहन भाई है, जो शुक्र है घर का फैमिली है ना, घर में बैठे हुए हैं।
बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात। इंसान को हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा शुक्र करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह। आपने देखा होगा बाबर कि आप जब ज़रा पीछे देखते हैं या ज़रा नीचे देखते हैं तो आपको ऐसे लोग भी नज़र आते हैं जिन्हें देख के आप कहते हैं कि या अल्लाह तेरा बहुत शुक्र है, तूने बहुत अच्छा रखा है हमें, बस। हमसे भी नीचे के लोग हैं, है ना? जी बस देखा है इतना ना? अल्लाह का शुक्र है जी, बस अल्लाह का दुआ है, अम्मी अब्बू का दुआ है हमको, सही सही। उसके लिए कमा रहा हूँ, उसके लिए खुआ रहा हूँ, उसके खर्चे में हम लगा हुआ है। अल्लाह ताला आपको कामयाब कर। आपको ये आवाज़ है सुनाने जी वाली? और सर ये क्या हो गया, एक गाड़ी जो रिवर्स होते हैं हाँ, वो रिवर्स करते हैं। हो गया, लाइन बराबर हो गया। सही हो गया। बिल्कुल सही जगह पे आके जी। रोकी और पीछे जाते ना तो गाड़ी ठोक जाने दी। ये सर मेरे सर और नहीं हो तो बस ये ऑटोमेटिक है ना। आज की वीडियो चल रहा है, मैं देख रहा हूँ। कैमरा लगा हुआ हाँ ना, ऑटोमेटिक कंपनी सब ये ऐसा करते सारा नंबर है। सही। और एक बुरश का मैं तुमको एक फन का और मज़ारा दूंगा। हाँ, ये बच्चों को थोड़ा सा बुलाओ, मैं इनको बुलबुल दिखा दूंगा। हाँ। बच्चे लोगों को बुलाओ थोड़ा। इधर आ जाओ, इधर आ जाए, देखें ये सब आ जाओ, बाबर सब क्या आ जाओ। दिखा रहा है। ओहो, ये देख रहे हैं, ये सब को बुलाओ। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, देख ये देख रहे हैं, तमाशा गिर रहा है। तो थोड़ा पीछे हटो, बाबर जी। थोड़ा सा पीछे। अभी ये चीज़ देख रहे हैं, हाँ। ये यही शो से तुम लोग डरे। ये क्या है? ये पॉलिश का सामान, मेरा सामान है, ये देख रहे। ये पॉलिश का सामान है भाई, इसी के से तुम डर रहे। चलो भाई शो ठीक है। अच्छा है, एक शो हम तुमको दूसरा भी दिखाएगा। हटो। ये अभी ये देख रहे, आहा, ये अरे वाह अरे वाह अरे वाह। ये देख रहे, ये मेरा टैलेंट है, देख रहे। बहुत खूब बहुत खूब। जी हाँ नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि बाबर साहब जो हैं यकीनन काबिल फ़ख्र शख्सियत थी। एक मेहनत मजदूरी करने वाला शख्स है जो बूट पॉलिश करके अपने घर को चलाता है, और इसके साथ साथ इसे ये शौक़ भी है कि जितनी आवाज़ें इसने हमें सुनाई यकीनन इस पर ख़ासी प्रैक्टिस की है, और अभी टिकटॉक पे तो ये ख़ासे मशहूर हो चुके हैं। इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला इन्हें मज़ीद कामयाबियों से नवाजे और इनकी ज़िंदगी को आसान कर दे, इनके लिए, इनके घर वालों के लिए। तो इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह।